तो दोस्तों तुम्हारा भाई आज तुम्हें लेके जा रहा है एक ऐसे सीक्रेट वाटरफॉल पे जो पड़ता है देहरादून मसूरी के बीच में। आप में से बहुत लोगों को इस वाटरफॉल के बारे में नहीं पता होगा, तो मैं आपको बता दूं, इस जगह का नाम है झड़ी पानी। यहाँ पर एक बहुत ही सुंदर सा वाटरफॉल, जिसके लिए आपको थोड़ी सी 2-2.5 किलोमीटर की ट्रैकिंग करनी पड़ेगी, फिर आप जाके पहुँचेंगे इस वाटरफॉल पर। तो देखिए गाइस, फाइनली ये है वो वाटरफॉल। यहाँ पर आने का सबसे आसान रास्ता ये है, जब आप देहरादून से मसूरी के लिए जाएंगे तो मसूरी से थोड़ा पहले एक बोर्ड लगा हुआ मिलेगा आपको झड़ी पानी का। राइट साइड आपको एक ऊपर को रोड मिलेगा, उस रोड पे आपको जाना है। वहाँ पे 19th सेंचुरी रेस्टोरेंट है, उसके जस्ट सामने नीचे एक कच्चा रास्ता जा रहा है। आपको वहाँ ट्रैकिंग करके पहुँच जाना है इस प्यारे से वाटरफॉल पे, जहाँ पर बहुत कम लोग आते हैं। बहुत ही ऑफ बीट लोकेशन है। अगर आप गर्मियों में एंजॉय करना चाहते हैं वाटरफॉल में, तो आप यहाँ पर आ सकते हैं गाइस।